आपकी गाड़ी में एसी का फ्लो अगर कम है तो कभी जानने की आपने कोशिश की कि रीजंस क्या है इसका फ्लो कम होने का? आइए राजवी मोटर्स में हम आपका स्वागत करते हैं और आपको बताते हैं कि इसका रीज़न क्या है। सबसे पहले केबिन फिल्टर जो है चॉक ऑफ हो सकता है। उसके अलावा आपका ब्लोअर मोटर्स के फिन में मिट्टी जमा हो सकता है, जैसे कि ये ब्लोअर हम साफ़ कर रहे हैं जिसमें आपको दिख रहा है। हमारे पास में ये सेलेरियो आई हुई है जिसका हम फुल सर्विस कर रहे हैं। फुल सर्विस में हम ये सब सारी चीज़ें जो है कवर करते हैं। तो आप आपकी गाड़ी की सर्विस के लिए, आपकी बेटर रख रखाव के लिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। हमारा मोबाइल नंबर है 9967074008। धन्यवाद।